ये है स्प्लेंडर बाइक का इंजन। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें जो इसकी ये टाइमिंग चेन होती है तो इसमें बहुत ज़्यादा समस्या होती है ख़राब होने की। तो वो ख़राब क्यों होती है और किस वजह से होती है, तो आप मैकेनिक भाई से बात का ध्यान रखें। जो इसकी ये बंसरी होती है पंप प्लेजर, तो अगर ये ख़राब हो जाएगी तो इसकी जो टाइमिंग चेन है बार बार ख़राब होगी और जो इसकी इंजन की साउंड है वो बिल्कुल ही ख़राब आएगी। तो आप इसकी जो ये पंप बंसरी होती है तो इसको चेंज कर दे, इसको नया लगा दे। फिर जो इसकी टाइमिंग चेन है बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलेगी और जो इंजन की साउंड है बहुत ही अच्छी तरीके से बनी रहेगी। और दूसरी बात ये है, जो इसकी ये केम होती है तो इसके जो बेरिंग होते हैं तो ये भी जब ख़राब हो जाते हैं तो इसमें टाइमिंग चेन डालने के बावजूद भी इसमें सर की आवाज़ रहती है। तो आप जिसके केम के बेरिंग है इसे चेंज कर दें तो इसकी इंजन की जो आवाज़ है बिल्कुल ही स्मूथ हो जाएगी। और इसकी जब टाइमिंग चेन आप फिटिंग करते हो तो आप इसकी जो ये किट होती है तो ये किट सारी किट डालो, इसमें जो पूरी किट होती है डालेंगे आप, तभी इसकी जो टाइमिंग चेन है वो कामयाब होगी। तो मैंने इसकी जो पंप गरारी है ये भी नवी लगा दी है और इसकी ये 2 रोलर है और ये टाइमिंग चेन गरारी है और ये टाइमिंग चेन है। तो आप ये सारा सेट न्यू लगा दे तो इसमें टाइमिंग चेन की जो समस्या है वो कभी भी नहीं आएगी। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखा करो, तभी आपको कुछ समझ में आएगा। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।